महाराष्ट्र के ठाणे में एक सड़क हादसे में 11 लोगों की मौत हो गई और 2 गंभीर रूप से घायल हो गए हैं। पुलिस के मुताबिक यह हादसा मुरबाड़ के गोवेली गांव स्थित रायता ब्रिज पर हुआ। पुलिस ने बताया कि कल्याण से मुरबाड़ जा रही एक वैन की सामने से आ रहे सीमेंट मिक्सर से आमने सामने टक्कर हो गई। टक्कर इतनी तेज थी कि वैन में सवार 11 लोगों की मौके पर ही मौत हो गई, जबकि 2 लोग गंभीर रूप से घायल हो गए हैं। मुरबाड़ के तहसीलदार अभिजीत देशमुख के मुताबिक घायलों को उल्साह नगर के सेंट्रल अस्पताल में भर्ती कराया गया है। वहीं एक वरिष्ठ पुलिस अधिकारी ने बताया कि मरने वालों में 8 पुरुष और 3 महिलाएं शामिल है। इसी बीच पुलिस ने बताया कि अब तक 6 मृतकों की पहचान हो चुकी है, जबकि बाकी की पहचान की प्रक्रिया जारी है। हादसे के बाद कुछ घंटों तक कल्याण से अहिल्यानगर जाने वाले मार्ग पर लंबा जाम लग गया।